जबलपुर में हो रही मूसलाधार बारिश का कहर पूरी संस्कार धानी में देखने को मिल रहा है, जहां बरगी बांध के गेट खुलने से नर्मदा नदी उफान पर है। वहीं जबलपुर के सभी प्रमुख घाट पर अलर्ट जारी है, तो जबलपुर के खंडारी नाले ने भी झरने का आकार ले लिया है। पर्यटक झरने का दीदार करने दूर दूर से यहां पहुंच रहे हैं और इसका दीदार कर रहे हैं। वहीं प्रशासन भी पूर्ण रूप से सतर्क है।